फ्रेंड्स, ये है क्यूट सी प्यारी सी बिल्ली जो कि डेली मेरे घर पर आती है और मैं इसे दूध रोटी जो भी घर पर होता है दे देती हूँ। साथ ही ये जो डॉग हमारे घर आता है उसको देख के काफ़ी डरती है, लेकिन अब डॉग भी इसे पहचानने लगा है और अभी कुछ दिन पहले इसने 3 बच्चों को जन्म दिया है। उसके बाद ये उन्हें लेके किसी और घर पे चली गई, फिर उसके बाद उस घर से भी लेके कहीं और चली गई है। और मैंने सुना है बिल्लियाँ बच्चों को जन्म देने के बाद कम से कम 6-7 घर चेंज करती है, एक ही जगह पे वो अपने बच्चों को नहीं रखती है। उन्हें अपने बच्चों की सेफ्टी का काफ़ी ध्यान होता है और जैसे ही वो खतरा या कोई दिक्कत समझती है तो अपने बच्चों को एक घर से दूसरे घर में लेके सेव कर लेती है।